जल्दी आ गया पास है। उधर में पूरा अभी पूरा यही है, पूरा खत्म। एक्चुअली मैं ये जो पहले पास स्टॉप साइड में आ रहा था। ये हटो हटो हटो, ये वायर लगेगा। वीडियो लेना था यार। हटो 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 सब हटो, ये वायर आप लोग को लगेगा, ये गिर रहा है। ये तार से आप लोग को लगेगा, जल्दी उधर जाओ। आना जाना बीस है आप लोग। अरे थोड़ी वो आना जाना। खींचो खींचो खींचो, और पैर को चेक करो, पैर को कितना लगा। एक लेडीज को भी पास करो, लेडीज आइए आइए सर आइए। वहाँ पे रास्ता नहीं है, देखो वहाँ से फिर पानी भी निकल रहा है बीच से, उसके कारण से फिर ये गिर जाएगा। ये जो ये 14 नंबर बंगला है ना, ये देखो। जो आज लैंडस्लाइड हुआ है ना, यहाँ से लोग जाता था, जो फुटपाथ रास्ता था, तो आज मानसून का सीजन का कारण, बारिश का कारण ये पूरा गिर गया, लैंडस्लाइड हो गया, जाने का रास्ता नहीं है। तो अल्टरनेट रास्ता के लिए हमने डीसी से और डीडीएम से, ये पीडब्ल्यूडी से हमने रिक्वेस्ट किया कि अब आके विजिट किया, अभी वो सब विजिट कर रहे हैं। सर ऐसे कितना घर होगा इसमें? या मोर देन आपका ऐसे पब्लिक बोलने से आपका 300 प्लस है, और रेसिडेंट जो आपका 100 प्लस है अब यहाँ रह रहा है, और चर्च भी है यहाँ में। तो इसमें इसका साथ ऊपर का साथ, ये जो लैंडस्लाइड हुआ है उससे फिर निया कॉलोनी में भी इफेक्ट हो रहा है, और जो अभी फिलहाल यहाँ में बुरा हो, बच्चा लोग है जो स्कूल जाने वाला है, बहुत सारा सदस्य है जो जा नहीं पा रहा है, तो उसके लिए अल्टरनेट के लिए रास्ता हम लोग ने मांगा हुआ है। ये इस जगह हम बंगला नंबर 14 नीति विहार में है। मेरे साथ दीदी मियो मोरोमी भी है यहाँ पे। तो हमें खबर मिली कि यहाँ पे बंगला नंबर 14 का जो वॉल है वो कल का बारिश में चपेट में आके गिरे जा रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पहुँचा है, पहुँचने पे देखा, और हमारे देखते में ही ये वॉल जो है धंस गए, और डाउन बिलो में जो रेसिडेंट्स बैठे हुए हैं उनके लिए बहुत ही काफ़ी खतरा यहाँ मंडरा रहा है। और यहाँ के लोग, स्थानीय लोग जो है, उन्होंने हमें बताया, तो हम यहाँ देखने आए, उन लोग से बातचीत हुए। तो उनका कहना है कि जब ये धंस जाने से उनका जो आवाजावी का अप्रोच थे वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गए, और उन लोग उस पार रह गए, यहाँ आ नहीं पा रहे, और इस तरीक़ा से होकर उनको बहुत तकलीफें आएंगे। तो हमने जगह को दौरा करने के बाद में ये देख लिया कि इसमें और कोई चारा नहीं है। अपना जो ऑनरेबल पुसुम किमुन साहब का बंगलों का अंदर से ही ये लोगों को कुछ समय के लिए चलने का, कुछ पेडेस्ट्रियन जो बोलते हैं पैदल चलने का रास्ता प्रबंध किया जाए। पागल हम लोग कैसे खींच रहे हैं? जगह मानो जितना तकलीफ क्यों कर रहे हैं? उसका अंदर का वही तो अभी मालूम नहीं चल रहा है, और कॉन्टैक्ट इसका नंबर है यहाँ में पावर डिपार्टमेंट का किसी का। कोई कैजुअलिटी हुआ सर यहाँ में? नहीं, अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं बता रहा है। एग्जैक्टली क्या हुआ सर? दिखाई दे रहा है प्रोटेक्शन वाल। पेंटालून की तरफ से खबर गया था हमारा कंट्रोल रूम में, उसमें बताया कि अभी लगभग 12:45 के आसपास में यहाँ में वाल गिर गया। अभी हम लोग आया, विजिट किया, बताया कि नहीं ऑलरेडी पहले से मालूम था वाल गिरने वाला, तो इसलिए वो लोग को पहले से ऑलरेडी इवैक्यूएट कर चुका था। कोई जान माल का कोई नुकसान हुआ सर? नहीं, प्रॉपर्टी तो आप दिखाई दे रहा, वाल तो गिरा है, लेकिन ऐसा कोई कैजुअलिटी नहीं हुआ। वाल का अलावा और कुछ डैमेज हुआ सर? ऐसा कुछ तो और तो नहीं, रिपोर्ट तो नहीं आया हमारे पास में।